अस्सलाम वालेकुम। अगर आप चाहते हैं मेरी खांसी ख़त्म होए, ये नुस्खा आपके लिए है। 10 अदद छुहारे, 10 अदद बादाम की गिरियाँ, इसको ग्राइंड कर लें और 2 कप पानी में शामिल कर लें। 1 चम्मच हल्दी, 2 छोटे टुकड़े मलट्ठी, 2 अदद लौंग, 2 खाने के चम्मच गुड़। अच्छी तरह पकाएं। जब 1 कप रह जाए इसको चूल्हे से नीचे उतार लें और महफूज कर लें। वीडियो अच्छी लाइक करें और फॉलो करें।